नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको खांसी का एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल कर आप अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। चाहे आपको किसी भी प्रकार की खांसी क्यों ना हो, अगर आप इस घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करते हैं आप अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं इस घरेलू नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए। आपको अलसी के बीज चाहिए जो पंसारी की दुकान से आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे, और उन अलसी के बीज को आपको पीसना है। पीस के हमने पहले से ही पाउडर बना के रखा है। आपको 1 टेबल स्पून अलसी के पाउडर का लेना है। जितना आपने अलसी का पाउडर लिया है उतनी ही मात्रा में आप इसमें शहद मिला लें, और आप इसको लगातार 2 से 3 टाइम लें तो आपको अपनी खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। धन्यवाद।